मैम जैसे उनको हम यही कहना चाहते, जो भी पेशेंट है ना टिनेटस का, उनको यही कहना चाहते हैं कि एलोपैथिक और अंग्रेजी दवाई, आयुर्वेदिक और क्या क्या, इसमें कुछ इलाज नहीं है। डॉक्टर लोग क्या करता है, 2-3 महीना उसको दवाई खिला खिला के उससे पैसा सब चूस लेता है। उसके बाद उसको बोलता है कि ये इसके साथ तुम जियो जियो, तुमको खत्म नहीं होगा, तुमको जीवन भर झेलना पड़ेगा। और डॉक्टर स्पेक्ट्रा इकलौता, मतलब हम तो अभी तक जानते हैं कि पूरा वर्ल्ड में ऐसा एक ही है, अपने इंडिया में पर्सनली, जो वही अभी तक के 100% क्योर होने की देती है। एक डिवाइस पेशेंट के ये बोलना चाहता हूँ कि अंग्रेजी दवा में जितना दिन वो रहेगा उससे ज्यादा खर्चा पड़ जाएगा, लेकिन ठीक कभी नहीं हुआ। लेकिन डॉक्टर स्पेक्ट्रा की डिवाइस लेने से उसको ठीक होगा, डॉक्टर स्पेक्ट्रा के डिवाइस से खत्म होगा।